हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल नेचुरल केयर। ठंड आते ही सबको सर्दी, खांसी, बुखार, कफ की प्रॉब्लम हो जाती है। चाहे बूढ़ा हो या बच्चा, हर किसी को ये प्रॉब्लम हो जाती है। ऐसे में बाहर की दवाई खाने से हेल्थ पर बुरा असर पड़ता है और साइड इफ़ेक्ट भी होते हैं। जैसे छोटे बच्चे और जो बूढ़े होते हैं, उनका इम्यूनिटी सिस्टम वीक होता है, जिन्हें बाहर की दवाई खाने से प्रॉब्लम हो जाती है। आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ एक ऐसी ड्रिंक जिसे पीते ही आपका सर्दी, खांसी, बुखार हो जाएगा एकदम दूर। चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाना है। मैंने यहाँ गैस ऑन कर ली है और भगोने में 1 गिलास पानी डाल लिया है। ये मैंने 1 कप बनाने के लिए मैंने 1 गिलास पानी डाला है। इसमें मुझे ऐड करना है सबसे पहले ये काली मिर्ची। काली मिर्च हमें लेनी है 4 से 5। उसके बाद हमें इसमें ऐड करना है लौंग। यहाँ मैंने 4 लौंग ली हैं। इसके बाद मैं इसमें डालूँगी चाय पत्ती। चाय पत्ती हमें थोड़ी-सी डालनी है, अगर आप ज़्यादा डाल दोगे तो ये थोड़ी कड़वी हो सकती है ड्रिंक, इसलिए ध्यान से इसमें थोड़ी-सी चाय पत्ती मिलानी है। देखिए मैंने थोड़ी-सी चाय पत्ती डाल दी है इसमें, ये पानी अच्छे से खौल जाएगा, देखिए। इसके बाद मैंने लिया है थोड़ा-सा अदरक, अदरक को मैंने अच्छे से कूट लिया है, कूट के मैंने इसमें डाल दी है। उसके बाद मैंने इसमें डाला है तेज पत्ता। ये सारी चीज़ों को हमें अच्छे से पानी में बॉईल होने देना है और थोड़ी-थोड़ी देर में इस तरीके से हमें हिलाते रहना है। ये ड्रिंक हमारी तैयार हो रही है। इसमें मैंने ज़्यादा चीज़ों का इस्तेमाल नहीं किया है, अगर आप चाहो तो इसमें तुलसी के पत्ते डाल सकते हो। इसके बाद मैंने डाला है इसमें गुड़, आप चाहो तो गुड़ डाल सकते हो या फिर 1 चम्मच हनी यूज़ कर सकते हो। ये देखिए सारी चीज़ इस पानी में अच्छे से मिल चुकी हैं, ये अच्छे से खौल गया है। ये देखिए, अब हम कर देंगे गैस को बंद और इसे 1 कप में छान लेंगे। अगर आपके गले में खराश है, तो इसमें आप 1 चुटकी नमक भी ऐड कर सकते हैं, जिससे आपकी गले की खराश ख़त्म हो जाएगी। ये देखिए मैंने 1 कप में से छान लिया है। अब आप इस ड्रिंक को पी सकते हैं अपने सर्दी, खाँसी में। आपकी पुरानी से पुरानी सर्दी हो, खाँसी हो या फिर आपको बुखार हो, तो आप इस ड्रिंक को पिएँगे तो वो जड़ से ख़त्म हो जाएगा। आप पहले यूज़ में ही आपको बहुत आराम मिलेगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। थैंक यू।